घर का पुराना सामान अगर इतनी बुरी तरीके से टूट जाए तो हम सब हो जाते हैं शॉक्ड, लेकिन इस टूटे हुए टब का ये ट्रांसफॉर्मेशन कर देगा ड्रॉप। सबसे पहले टब को अच्छे से क्लीन किया, दोनों तरफ से बनाए होल, वायर से किया जॉइंट और सेंटर पे लगा लिया सरिया और फैला लिया सीमेंट का घोल। अब मैंने यहाँ पे द हैंडीक्राफ्टियन के ब्यूटीफुल टेराकोटा पॉट्स ले लिए, इसमें मैंने भर ली है मिट्टी और खाद। अब जो ये सरिया है उसमें मैंने 1 बाय 1 इस तरीके से पॉट्स को अरेंज कर लिया। इसमें जो मैं प्लांट्स लगाने वाली हूँ उसका नाम आपको अगर पता है तो जल्दी से कमेंट में बता दो। अब 1 बाय 1 जो ये होल थे इसमें मैंने इस तरीके से प्लांट्स लगाए, अच्छे से इसकी केयर करी और वाटरिंग करी और इसका लास्ट रिजल्ट कुछ इस तरीके का। उस टूटे टब का ये ट्रांसफॉर्मेशन आपको कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना। लाइक शेयर सब्सक्राइब फॉलो किए बिना मत जाना एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।